हेलो दोस्तों, राज इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे सामने एमआई का 32 इंच एलईडी है और इसमें कस्टमर का कहना है कि इसमें साउंड काफ़ी ख़राब आती है। तो देखिए, मैंने पहले से इधर पिन लगा के रखी है और इसको अपन अभी ऑडियो देकर कंफर्म कर सकते हैं। ये ऑडियो की पिन है, ये वीडियो की पिन है। साले भी हैं, वो भी हमें बहुत दिन तक नहीं मिला और उसके बाद जब चिकन अच्छे से मिक्स हो गई तो हमने उसमें ऐड किया 50 ग्राम ऑफ कोकोनट पेस्ट और उसकी वजह से इस ग्रेवी में एक हल्का सा क्रीमी फ्लेवर दिख रहा है। दोस्तों, देखा आपने, पिक्चर काफ़ी क्लियर है लेकिन साउंड में काफ़ी खराबी है। ये साउंड की खराबी टीवी खोलने के बाद ही अपने को पता चलेगी। तो चलिए अभी खोल के देखते हैं। खोलने से पहले इसमें जो पिन से ये निकाल लेंगे और ये निकालने के बाद आप देख सकते हैं इधर जो प्लग है मैंने लगाई वो निकाल डाली और ये स्क्रू थे कुछ, ये निकाल डाले और अंदर खोलने के बाद कुछ इस तरह पोजीशन है और सामने में आपको समझ में आए इसलिए मल्टीमीटर भी रखा है और उसके बाद में ये बोर्ड भी रखा है ताकि इसकी जो पिन लगाने के बाद आपको सब वोल्टेजेस जो है मदरबोर्ड में वो समझा पाओ। तो देखिए अभी ये जो मदर की पॉइंट है ये मैंने 600 पे सेट की है और ये मदरबोर्ड है आपके सामने। और ये मदरबोर्ड की सिचुएशन अभी इस तरह है। एलईडी लाइट जल चुका है। स्टैंड बाय का जो बटन है वो दबाया, उसके बाद में देखिए इस तरह पीसीबी के बाजू में बैकलाइट भी जली है और मीटर की जो पॉड है वो अपन ने 200 भी ली है। ब्लैक वायर मैंने ग्राउंडिंग करके रेड वायर को आप देख सकते हैं, इधर वोल्टेज 12 कंप्लीट आ गए। इधर आप बैकलाइट के 65 वोल्टेज करेक्ट है और उसके बाद में बैकलाइट सेक्शन को जो वोल्टेज आता है वो 33 है। और ये जो पॉइंट है ये साउंड सेक्शन के लिए है। ये देखिए इधर भी 12 वोल्टेज एकदम बराबर है, यानी इसमें जो है एकदम क्लियर है विषय। तो देखिए आगे अपने को ये जो स्पीकर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये स्पीकर खोल के अपन चेक करते हैं कहीं इसमें प्रॉब्लम तो नहीं। इसमें साइड से जो रबर बैंड है वो काफ़ी फिट है और वो हार्ड होने की वजह से थोड़ा सा तकलीफ़ देते हैं लेकिन निकल जाते हैं। ये देखिए निकल गए। ये देखिए अभी ये स्पीकर है इसके, स्पीकर ऊपर से तो कुछ नहीं ख़राब, देखो दबाने से देखिए थोड़ा सा फटा हुआ है ऊपर के साइड को और उल्टा किया तो देखिए इधर से भी थोड़ा सा फटा हुआ है। मतलब ये स्पीकर जब नीचे ऊपर होता है तो इसकी आवाज़ ख़राब आती है। मतलब अपना जो ये साउंड का इशू है ये स्पीकर के दिखने से ही पता चल गया है। और चलो ये बचा हुआ कनेक्टर निकाल के ये दूसरा भी स्पीकर अपन निकाल लेते हैं। देखिए काफ़ी हार्ड है ये। हाँ, एक निकल गया, एक दूसरा भी निकाल के क्लियर हो गया। देखिए अभी इसका तो टोटली जाली स्पंज जो रहता है तो वो टोटली फटा हुआ है। तो इसका मतलब दोनों स्पीकर अपने ख़राब है और इसी के वजह से ही अपने को आवाज़ ख़राब आ रही थी। तो चलिए ये नए स्पीकर है मेरे पास, तो अपन बारी बारी से इसको एक एक को है ना पोजीशन देख के इंस्टॉल करते हैं। ये बिल्कुल मार्केट से लाए हुए हैं और ये पुराना स्टड निकाल लिया मैंने। और ये जो नीचे जो जाली दिखाई दे रही है ना उसका स्पीकर का जो मुंह है वो अपने को वो जाली की तरह भी लगाना है। ये देखिए ये पूरी जाली है और इसका ये स्पीकर का फ्रंट
ये उसके सामने लगाए ताकि जो भी अपना आवाज़ सुन पाए वो डायरेक्ट वो जाली के थ्रू बाहर टीवी के आ जाए। देखिए अभी मैंने ये रबर में फंसा दिया है एक पॉइंट, और ये दूसरा भी मैंने फंसा दिया है। ओके, एक स्पीकर एकदम बढ़िया फिट हो गया है, और दूसरा सेम वही कंडीशन जाली की जगह ये इसका जो मुंह है वो लगा लिया, और दोनों वायर इस आमने सामने होना चाहिए। देखिए अभी ये स्टड थोड़ा तकलीफ देगा लेकिन फिट हो जाएगा। देखिए ये थोड़ा सा बारीक हल्का सा लॉक रहता है उसको, ताकि वो रबर ऊपर ना आ जाए, और ये भी फिट हो गया। ये दोनों फिट हो गए। उसके बाद में अभी जो मदरबोर्ड में कनेक्टर है, अभी वो कैसा अल्टर करना है, क्योंकि इसके जो कनेक्टर है देखिए ये थोड़े अलग है और इसके अलग है, तो ये सामने हमने नहीं बैठ पा रहे, तो इसकी वजह से अपन क्या आइडिया लगाएंगे उसको, ये जो जूने है उसके ये सामने फंसा दिए, बराबर फंसा के इजी निकल जाते। तो अपने को क्या करना है, यही कनेक्टर है ना कट करके यूज़ करना है उसको। तो देखिए ये फंसा दिए मैंने, और दूसरी जो पॉइंट है उसका भी इसको लगा दिया है। ओके, ये अच्छी तरह से फिट हो गए। और अपन क्या करते हैं, अभी इसको कटर लेके इसको कट कर दिया, और कट करने के बाद ये दूसरा साइड में रख दिया, और ये वाला भी इधर से कट कर दिया, और थोड़ा सा मार्जिन रखा, क्योंकि अपने को जो नए कनेक्टर है इसको भी कट करके एक कट कर दिया मैंने, और दूसरा जो है वो वायर जो है उसकी बिल्कुल आराम से बैठ जाए इतना डिस्टेंस रखा है मैंने। ओके, ये हो गया कटिंग एक स्पीकर के लिए, और दूसरा जो है ये भी कटिंग कर लिया है मैंने। देखिए ओके, लेफ्ट और राइट दोनों से हो गया कटिंग, और उसकी जो अंदर के तार है वो अच्छी घुमा के एक जगह कर लिया मैंने, ताकि शोल्डर के टाइम वो ना फैले। सेम उसी तरह से ये नए स्पीकर के भी वायर अपन ने सामने से कट करके उसको घुमा लिया है स्मूथ, और ये दूसरी जो वायर है इसको भी अच्छी तरह से अलग करके, और उसका दोनों मुंह की सामने कवर निकाल के, अब देखिए अभी इसको पेस्टिंग करके अच्छी तरह से उसको भी मदरबोर्ड की वायर को भी पेस्टिंग कर लेंगे अच्छी तरह से, और ये मदरबोर्ड की वायर को अच्छी तरह से शोल्डर कर लिया, ताकि जॉइंट एकदम पक्का बैठे। ये देखिए दूसरे पॉइंट को भी अपन शोल्डर कर लेंगे। शोल्डर करने के बाद अभी इसमें आपको दिखाई दे रहा है एक रेड वायर है और एक ब्लैक है, और इसमें आप देख रहे हैं एक वाइट वायर है और एक ब्लैक है। तो अपने को क्या करना है, ये दोनों शोल्डर होने के बाद वाइट को वाइट लगाना है, सॉरी वाइट को रेड लगाना है, और ब्लैक को ब्लैक कर लगाना है। ये देखिए
फिर से मैं कहना चाहूँगा, ये देखिए सामने ब्लैक को ब्लैक लगाई है मैंने। ओके, ये शोल्डर पिंक कर दिया है और बची हुई तार जो है कलर अलग है उसका, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी ये ब्लैक को ब्लैक और रेड को वाइट लगाने का ऐसा सिस्टम है कि अगर इसमें उल्टी हो जाए तो कभी कभार ऐसा हो जाता है कि आवाज़ दब जाती है। तो ये प्रॉपर अगर अपन कनेक्शन किया तो इससे आवाज़ दबने का कोई प्रॉब्लम नहीं रहता। ये देखिए, इसको भी मैंने क्या किया, वो रेड वायर जो दिख रही है आपको, उसको नीचे साइड ब्लैक है। ओके, और ये जो वाइट है ये दूसरी रेड को लगा दी मैंने। ये देखिए, देखो पहली वायर जो नीचे है वो आपको थोड़ा सा हल्का सा ब्लैक दिखाई दे रहा होगा। ओके, अब ये दोनों स्पीकर की वायरिंग अप टू डेट शॉर्टिंग हो चुकी है। अभी ये डिस्को टेप है मेरे पास, इसको अपन अच्छी तरह से टेपिंग करेंगे ताकि एक दूसरे को शॉर्टिंग ना हो। देखिए दोस्तों, अभी आप जो देख रहे हैं ये काम करने का तरीका, हर टेक्नीशियन का एक काम करने का तरीका है, लेकिन ये जो अपन काम आपको दिखाया है इसमें जो स्पीकर चेंज किए हैं ये मार्केट में बड़े आसानी से मिल जाते हैं। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान में जाके आप अगर जुने वाले सैंपल भी बताए तो वो आपको बराबर दे देंगे। खाली क्या हो जाता है कि सेम स्पीकर रहे फिर भी उसका जो कनेक्टर है कभी कभी चेंज हो जाता है। तो अपने को क्या करना है, वो जूने कनेक्टर ही यूज़ करके अपने को वो थोड़ा सा तकलीफ लेके शोल्डरिंग करना पड़ता है। देखिए अभी सेम टू सेम कंपनी टाइप हो गया है। इसका मैंने थोड़ा सा उसको एक दूसरे को जोड़ दिया है और ये जो वायर है ये एंटीना के लिए है और ये स्लॉट है ये सेंसर और एलईडी के लिए है और स्टैंड बाय एक स्विच है उसके नीचे उसकी वायर है। तो देखिए अभी ये उल्टी थी, अभी सीधी करके मैंने लगा दी है। काफ़ी बारीक सॉकेट रहता है वो। ओके, ये भी ध्यान से आपको लगाना है, ज़्यादा जोर नहीं लगाना है नहीं तो टूटने के चांसेस रहते हैं। ओके, तो चलिए अभी अप टू डेट अपन फिटिंग करने के बाद इसकी आवाज़ भी चेक करेंगे अपन। जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स के इसमें कोई इंटरेस्टेड है, अगर एक दो बार उन्होंने टीवी खोल ली है और खोलने के बाद वो फिट भी अच्छी तरह से कर लेते हैं, तो भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है ख़राब आवाज़ आने का, तो आप सीधा टीवी खोल के ये मार्केट में से स्पीकर लाके और ये बदल के देख सकते हैं। अगर पहले जूने स्पीकर फटे हुए दिखाई दे तो, वरना आगे कोशिश ना करें क्योंकि वो ये काफ़ी टेक्निकली काम रहता है। ये कंफर्म करने के बाद ही, लेकिन अपने को आंखों से अगर दिख रहा है कि ये स्पीकर फटे हुए हैं तो आप उसको चेंज कर सकते हैं इजी जूने दिखा के। मतलब जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स स्पेयर पार्ट की दुकान है उधर जाके आप ये स्पीकर दिखा के और लेके आके खुद फिट कर सकते हैं। ये देखिए अभी जूने साइड को स्पीकर पड़े हुए और ये एलईडी लाइट लगा है अपना। उसके बाद में इसको स्टैंड बाय का स्विच दबाने के बाद
देखिए बैकलाइट भी ऑन हो चुकी है। और अभी अपन उसको ऑडियो ये देखिए, ये वीडियो की वायर, ऑडियो की वायर रेड जो है वो लगाई। उसके बाद में ये काले वाली वीडियो लगाई मैंने। और ये देखिए टीवी स्टार्ट हो चुका है। और मैंने अभी इसको AV1 पे ओके कर दिया है। तो टीवी अपना ब्राउजिंग हो रहा है और पिक्चर आ चुकी है। अभी साउंड मैंने म्यूट खोल के चेक करते हैं। समय पर ऋण चुकाने वाले किसानों को मिलने वाले 5% ब्याज अनुदान को 2% बढ़ाकर 7% किया गया है। संगीता अग्रवाल की रिपोर्ट। तो दोस्तों देखा आपने, पूरी तरह से आवाज़ ठीक हो चुकी है। तो चलिए अभी इसको अपन टीवी को फिट करते हैं। तो ये फिट करने से पहले 2 पिन है ऑडियो वीडियो की, ये निकाल लेते हैं। और उसके बाद में इसका जो बैक कवर है वो फिट करते हैं। लेकिन उसके पहले मैंने एक नट लगाया था ताकि मदरबोर्ड ना गिरे। वो निकालने के बाद देखिए अभी बैक कवर मैंने फिट कर दिया। और ऊपर से आप देख सकते हैं 3 स्क्रू मैंने फिट किए। साइड से 2 रहते हैं और ये साइड से 2 रहते हैं। ये देखिए अभी ये पूरी तरह से अपना टीवी फिट हो चुका है। और ये पुराने सॉकेट्स और पुराने स्पीकर इस तरह से ख़राब हो चुके हैं, ये अपन ने रख दिए हैं। और प्लग लगाने के बाद देखिए अभी LED लग चुका है और टीवी अपना पूरी तरह से ऑन हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी आपको तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।